क्या आपको लगातार घांसी परेशान कर रही है? अगर हाँ तो पेश है दो बहुत शक्तिशाली योग मुद्राएं। पहला है लिंक मुद्रा। दोनों हाथों की उंगलियों को आपस में फंसा लें। दाएं हाथ के अंगूठे और तर्जनी के सिरों को आपस में मिलाएं। बाएं हाथ के अंगूठे को सीधा ऊपर की ओर रखें। इसे 10 मिनट दिन में 3 बार करें। दूसरा है अग्नि मुद्रा। दोनों हाथों के अंगूठों के सिरों को आपस में मिलाएं। इसे 7 मिनट दिन में 3 बार करें। ऐसे ही आसान उपायों के लिए सब्सक्राइब करें।